भाई कैमरा वगैरह सब हो गए हैं ख़राब। बाकी टेंट की हालत दिखाता हूँ मैं आपको। सामने सफ़ेद चादर बिछने लग गई है और टार्प लगाया था हमने। भाई टार्प देखो बारिश की वजह से और बर्फ़ की वजह से भाई देखो क्या हालत हो गई है। भाई मेरे हाथ ना काम करने बंद कर दिए। ऐसे हाथ कर रहे हैं ना, ऐसा लग रहा है। तो भाई पानी उड़ रहा है डालते ही। भाई साहब भी सफेद हो चुके हैं देखो। पेड़ भी सफेद हो गया है भाई। हमारा छाता वगैरह बाहर ही है। अंदर बन रही है भाई हमारी रोटी, क्योंकि हम ऐसे सो नहीं सकते भाई, क्योंकि पानी अंदर आ जाएगा पूरा। अरे पेड़ है, ये पेड़ तो ठीक है, लेकिन जो ये सामने पेड़ है ना, ये वाला, ये देखो ये पूरा टेढ़ा हो गया है। कभी भी भाई पेड़ गिर सकता है, वेट पड़ने से वो इधर भी आ सकता है। तो मतलब आज तो हम बहुत रिस्क में है भाई। क्या था वो? ओ भाई अंदर चलो, अंदर चलो। बारिश के साथ साथ साल की पहली बर्फ़। मैं हूं अभी कशार देवी अल्मोड़ा में और भाई 5 बज चुके हैं। 5 बजे पहली स्नोफॉल हो रही है। वाह भाई, पहली बार मैं कशार देवी में लाइव स्नोफॉल गिरते हुए देख रहा हूं अपने एरिया में। और इसमें आज हम कैंपिंग करने वाले हैं। भाई बारिश में भीगते भीगते हम आए। अंकुर भाई पीछे सामान लेने गए हैं। अंकुर भाई है यहाँ पे। और अभी यहाँ पे बारिश के साथ साथ स्नो भी गिर रही है भाई। स्नो की मात्रा उतनी ज़्यादा हुई नहीं है, लेकिन भाई होने लगी है स्नोफॉल। भाई क्या बर्फ़ पड़ी है। अंकुर भाई फटाफट लगाओ यार इस टेंट को। भाई मस्त बर्फ़ पड़ी है। और ऐसे आपको देख नहीं पा रहे होंगे, लेकिन ऐसे देखोगे तो आपको कि ये देखो ये हो रही है भाई बर्फ़बारी। और अंकुर भाई वहाँ पे गोप्रो सेट कर रहे हैं। मैं यहाँ पे बर्फ़बारी के मज़े ले रहा हूँ और साथ में टेंट भी पिच कर रहा हूँ भाई। लोकेशन बहुत प्यारी है, अभी बहुत प्यारी अपनी बर्फ़ गिर रही है। फटाफट टेंट लगाते हैं भाई। तो भाई कैमरा वगैरह सब हो गए हैं ख़राब। बाकी टेंट की हालत दिखाता हूँ मैं आपको। सामने सफ़ेद चादर बिछने लग गई है और टार्प लगाया था हमने। भाई टार्प देखो ये ज़बरदस्त हो रखा है भाई। ठंडा है यहाँ तक आते आते बारिश की वजह से और बर्फ़ की वजह से। भाई देखो क्या हालत हो गई है। तो भाई घुसते हैं अंदर। ये देखो इसमें शूज पाँव भाई नीचे से गीले नहीं होंगे, इसके लिए मैंने ये अभी जो मैं सामान लेके आया था ना, क्योंकि हमारा टेंट हो गया टेढ़ा। और क्यों है देखो। रुक जाओ ओ भाई, रुको रुको रुको, एक चीज लेके आता हूँ। भाई ये कुछ ज्यादा नहीं हो गया? पहली बार भाई हमें पता नहीं था। हम तो रेन के हिसाब से आए थे और यहाँ बर्फ़ पड़ गई है भाई। बर्फ पूरा ना पड़ा, टेंट पूरा टेढ़ा हो गया है। टेंट टेढ़ा हो गया यार पीछे से। टेंट ये देखो कितना फ्री हो गया। उस साइड से भी करना पड़ेगा ना। ओ भाई खतरनाक एडवेंचर हो रहा है भाई। अरे यार वो भी गिर गया। ये सारा हमारे ना टेंट में है।
इतनी बर्फ। आ जाओ अंकल भाई, आ जाओ, आराम से पाँव रखना। इस खेत से निकल गया यार। ये टिकेगा भी नहीं अंकुर भाई, टिकेगा। मेरी हालत होगी भाई खराब। हो ये हो रही है भाई स्नो कैंपिंग। कोई बात नहीं, इसे यहीं पे फैला देते हैं, क्या ही करे। ओहो आग जलानी पड़ेगी भाई। थोड़ा हाथ गर्म करते हैं पहले। अच्छा हुआ हम ये वाला लेके आए हैं ना। ये भी नहीं चल रहा है। अंकल भाई इसको भी ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही भाई। भाई मेरे हाथ ना काम करने बंद कर दिए। सबसे पहले टेबल खोल लेते हैं। आज की कैंपिंग खतरनाक हो गई भाई, एक्सट्रीम। एक तो हमारे कैमरे ने धोखा दे दिया ना आज। हाँ भाई, कैमरे में भाई एक बार स्नो चली गई और उससे स्नो से भाप हो गई इसमें जमा के अंदर ना। अभी तो पहले सबसे पहले ना ये ऐसे भाग कर रहे हैं ना, ऐसा लग रहा है। देखो भाई पानी उड़ रहा है डालते ही। पानी डालते ही उड़ रहा है भाई। और बाहर दिखाए ना, ये भयंकर पूरा ओहो बर्फ। ये रेड कर दूं? ठीक है, हमें लाइट चाहिए भाई, लाइट बचानी पड़ेगी। ये अंकुर ये फिर टेढ़ा हो रहा है क्या, मुझे लग रहा है। हाँ, ये बार बार हमको देखते रहना पड़ेगा। सबसे पहले बनाते हैं भाई कॉफी। गर्मा गर्म। सच में यार, हम आए थे भाई यहाँ पे बढ़िया रेन कैंपिंग करने, और यहाँ पे खतरनाक भाई अभी हो रही स्नो कैंपिंग। मेरे हाथ काम नहीं कर रहे भाई, और फोन भी स्विच ऑफ हो गया है। इसको अंदर ही रखोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा भैया। किसको? इसको, क्योंकि बाहर से पूरी फ्लेम इधर बाहर ठंडी हवा आ रही है ना। हाँ, आराम से चाय बोलो, चाय। ओहो भाई, इधर उधर से ना फ्लेम बहुत भाग रही है इधर। ये देखो जल भी नहीं पा रहा अच्छे से। अभी क्या है, मैंने थोड़ा सा गर्म पानी इसमें किया है भाई, क्योंकि हम लोग भाई हो जाएंगे बीमार। बाकी आप भाप देख सकते हो। इसमें डालते हैं भाई दूध। अपनी जैकेट भाई ये बाहर से भीग चुकी है, लेकिन ये वाटर प्रूफ है तो अंदर पानी नहीं आया अभी। बट मैं सोच रहा हूँ इसको निकालूं, लेकिन मन नहीं कर रहा भाई निकालने का। थोड़ा थोड़ा ये हमें बर्फ़ निकालते रहनी पड़ेगी भाई। मेरे तो हाथ ही काम नहीं कर रहे अंकुर भाई। मैंने तो ग्लव्स पहन लिए। तो भाई अब इसमें डाल देते हैं चीनी। ये आ गई इसमें कॉफ़ी। अब करते हैं भाई कॉफ़ी का इंतज़ार। ऐसे में कैंप फायर के लिए अंकुर भाई लकड़ी लानी पड़ती। कहाँ जलाते कैंप फायर? भाई साहब क्या ही बर्फबारी हो रही है। मैंने अपनी ज़िंदगी में भाई ऐसी बर्फबारी नहीं देखी यार अंकुर भाई। स्नोफॉल भाई, ठंडा बहुत है। और अपनी ये भी कॉफ़ी भी रेडी हो गई है। इसको निकालते हैं और सर्व करते हैं भाई। हवा चल रही है बहुत खतरनाक। हमारा टेंट पूरा हिल रहा है भाई यहाँ पे। वो देखो अंकुर भाई, टिक पाए गए? मुश्किल लग रहा है, मुश्किल लग रहा है, मुश्किल लग रहा है भाई। और बहुत तेज, मतलब यार बाहर
तो जाने लायक ही नहीं हो रहा है, ऐसी हवा चल रही है ना। हवा चल रही है, पूरा धुंधी धुंध भाई। शूट नहीं कर पाएंगे भाई हम, क्योंकि देखो देखो कैसा हो रहा है। ये देखो बारिश भी हो गई। अब फिर से बारिश स्टार्ट हो गई। पोल देखो भाई, पोल में पूरा बर्फ जम चुकी है। जूते तक भीग गए हमारे। बाहर का मौसम देखो, ये देखो, ये देखो ये कैसी हवा चल रही है, खतरनाक। अब ऐसे में पता नहीं क्या ही होगा भाई, पूरा पोल हिल रहे हैं। हाँ, आज होगी भाई एक्सट्रीम अपनी स्नो कैंपिंग यहाँ पे। हाँ, जुराब भीग गए हैं भाई अपने। हम भीग गए। थोड़ा सा इसमें गर्म कर लो भाई। वो आ ही नहीं रहा ना, कैसे ला रहे, देखना कैसे बुझेगा। हाँ, इसको ऐसे रखते भी। ये देखो फ्लेम पता नहीं अपने आप कम होगी भाई, फ्लेम तो आ ही नहीं रही है। वाह, हवा चल रही है ना बाहर से उल्टी। छाता ले लो, छाता डालो। हाँ, इस साइड। ये देखो भाई कैसे कैसे चीज़ें हमको ऐड करनी पड़ रही है। ये देखो, अब हमने बस ये छाता जले ना, इसको थोड़ा सा दूर रखना, बट वहाँ से जो हवा है उसको ये रोकेगी। और ठंड होने लगी है भाई टेंट के अंदर, सच बता रहा हूँ। हमने आज या तो हॉट टेंट यूज़ करना चाहिए था, लेकिन किसको पता था, है अंकुर भाई? ये देखो जुरा में देखो भाई पका रहे हैं। गर्मी देखो भाई अंदर, हमारे ही कितनी भाप बाहर जा रही है। बहुत ठंड है भाई, बहुत ठंड। अब बारिश भी तेज हो गई है अंकुर भाई, ऐसे जल ना जाए। नेटवर्क भी नहीं आ रहे भाई। अभी हमने थोड़ी देर पहले ही यहाँ पे एक रील भी बनाई थी, और वो पता नहीं अब कल सुबह अपलोड करनी पड़ेगी। रात को स्लीपिंग बैग में घुसना पड़ेगा फटाफट, और खाना ही बनाना है। समझ नहीं आ रहा, चावल तो यार मेरा तो खाने का मन नहीं कर रहा। तुम क्या बोलते हो? ठंडे में चावल, ये छाता ना उड़े, बस ध्यान रखना इसका। बाहर का मौसम देखो तुम कैसा हो रखा है, और जस्ट अभी पीछे साइड से आवाज आई। अंकुर भाई कुछ तो था यार, मारो टॉर्च। आवाज आई ना? भाई अभी नंगे पाँव आए हैं, देखो ये ठंडे से हाल खराब हो गए। इसको क्या था वो? पेड़ है ना? ये देखो भाई, ये वेट वहां से उठाना, 20 से, यहाँ से, वहां से, उस साइड से, 20 से। हाँ, ओ भाई बिजली। चलो भाई अंदर चलो, अंदर चलो। ओह भाई पाँव बहुत ठंडे हो गए हैं। अंकुर भाई तुम जूते पहन के गए थे? आराम से आओ, घुसो अपनी जगह में। तुमने एक चीज गलती कर दी, जूते, अभी जूतों में बर्फ घुस जाएगी। पानी भारी है भाई, बोतल देखो जाम हो गया। मेरे तो पाँव जाम हो गए भाई, पाँव अब गर्म करने पड़ेंगे। बहुत तेज हवा चल रही है भाई बाहर अंकुर भाई, दोनों साइड से। और अभी भाई हमने जस्ट ये देखो चाप बॉईल किए हैं, और इसके बाद हमने बनाना भी है चाप और रोटी, लेकिन बर्फ़ ऊपर जमा भी है, डर भी लग रही है, और हवा कितनी तेज़ चली है देखो। तो भाई हमने सोया चाप बॉईल किए थे यहाँ पे, ये बॉईल हो चुके हैं। अब इनको निकाल लेते हैं। बाहर तो चल रही है बहुत भयंकर हवा। दो लोगों के लिए ज़्यादा हो गई क्या? कोई नहीं,
ओ भाई साहब, बाहर से आवाज आई ना। इसको निकाल लेते हैं ऐसे। आज हम बनाएंगे भाई सोया चाप। बाकी ग्रेवी के लिए ऑलरेडी मसाला लेके आए हैं भाई। कुछ टमाटर वगैरह काटने की ज़रूरत है नहीं, हल्का प्याज काटेंगे हम, थोड़ा सा क्रिस्पी चाहिए ना हमें, तो इसके लिए। बाकी इसमें क्या करेंगे ना भाई, हम आज रोटी खाएंगे, तो आटा वगैरह लेके आए हैं, तो इसमें डालते हैं आटा। कुछ इसमें और है। अब भाई आटा लगा लेते हैं। टेंट के अंदर थोड़ा सुकून मिल रहा है भाई। सुकून, गर्मी हो रही है बाहर तो हालत ख़राब हो रही है भाई। मैं तो भाई उनको हेड्स ऑफ कहूँगा जो भाई स्नो कैंपिंग करता है, वो भी लगातार। खैर हम लोग प्रिपेयर नहीं थे, प्रिपेयर होते तो काफ़ी सही रहता हमारे लिए। सच बताऊं अंकुर भाई, हाथ काम नहीं कर रहा है ऐसे में। मेरी उंगलियां काम नहीं कर रही है भाई, आटा कैसे लगाऊं। लेकिन काम तो करना पड़ेगा ना, जब काम करेंगे तभी हमारी बॉडी भी काम करेगी भाई। बाहर से लकड़ी टूटने की आवाज़ आ रही है, पेड़ गिरने की आवाज़ आ रही है भाई। वो कल सुबह ही जाके पता चलेगा कि कहाँ कहाँ पेड़ गिरे हैं। इसमें थोड़ा सा हल्दी डाली है हमने भाई। चाप अपने ये रखे हैं और बाहर बहुत तेज़ हवा चल रही है और बारिश हो रही है भाई। अभी हम लोग आटा वगैरह हमारा लग गया है यहाँ पे। थोड़ा इसमें हमने हल्दी भी लगाई है। हल्दी से ना कलर देखो कैसा हो गया है। पेड़े बना रहे अपने, थोड़ा छोटे बनाते हैं यार अंकुर भाई, ठीक है। छोटे छोटे पेड़े बनाते हैं, अच्छे पकेंगे। बड़े बड़े फिर पक नहीं पाते अच्छे से। भाई भाप देख रहे हैं। लकड़ियाँ कैसे टूट रही है बाहर। वो ये बन गए भाई लड्डू बेसन के। मजाक कर रहा हूँ। क्या बर्फबारी हो रही है भाई, जबरदस्त। और ऊपर देखो कैसा उड़ रहा है। ऊपर तो खतरनाक उड़ रहा है भाई, हवा चल रही है, बाहर जाने का मन नहीं कर रहा है। ओ भाई, ओए होए, क्या सॉलिड बन रहे हैं। रोटी बन गई, दोस्ती भी तैयार है। रोटी इसी में सेकेंगे क्या? हाँ, ऑप्शन भी नहीं है कुछ और। मैं ना इसमें सेकेंगे यार। लो भाई, ये देखो एक रोटी रेडी हो गई भाई हमारी। दूसरी गई। वो पेड़ भी सफेद हो चुके हैं देखो। पेड़ भी सफेद हो गया है भाई। हमारा छाता वगैरह बाहर ही है। अंदर बन रही है भाई हमारी रोटी। तो आज कैंप फायर नहीं की भाई, थोड़ा सा मजबूरी हो गई भाई। बाहर के नज़ारे देखो एक बार। बर्फबारी चरम सीमा पे है। तो भाई कैसा लग रहा है? पूरी ये भाप आ गई इसकी। ऐसा लग रहा है कोई बाहर से टेंट हिला रहा है। ये तो आएगी अंकुर भाई। क्यों उस साइड से लगी नहीं है क्या वो?
मैंने तुमको बोला था उस साइड से कील पोल लगाना है, उसका कील निकल गए सब वो उससे लोड से। अच्छा वेट है ना। अबे फिर से हमको सेट करने पड़ेंगे लेकिन रात को ये, क्योंकि हम ऐसे सो नहीं सकते भाई, क्योंकि पानी अंदर आ जाएगा पूरा। ये कैसे आ गया यहाँ पे? अभी ये सब सेट करना पड़ेगा। अपनी रोटियां बन चुकी है और अब हम लोग कर रहे हैं सोया चाप को बनाने की तैयारी। उसमें हम लोग कुछ ज़्यादा मिलाएंगे नहीं क्योंकि बना बुना मसाला है ऑलरेडी सोया चाप का, तो उससे बनाएंगे। वैसे ये बना बनाया जो मसाला है ना, ये सोया चाप के लिए नहीं है, ये पनीर के लिए है। जो अपना शाही पनीर है ना उसका मिक्सचर है, तो इसमें ही हमारा जो चाप है सोया चाप वो बन जाएगा, शाही चाप बनेगा। क्यों अंकुर भाई? शाही पनीर चाप। बाकी प्याज को इसको अच्छे से वॉश करके कट करते हैं। बाहर चल रही है खतरनाक हवा। ये लो भाई, एक प्याज इनफ है। और सबसे पहले इसमें डालते हैं भाई ऑयल। अब पता क्या है, ऑयल ज़्यादा डालने से इसको भी पूरा इसके अंदर धुआं धुआं हो जाएगा, इसीलिए मैं कम ऑयल डाल रहा हूँ। साथ में क्या करेंगे, जो ये चाप है ना, इनको 2 हिस्सों में काटते हैं। चाप को काटते हैं ऐसे, क्योंकि ये काफ़ी बड़े हैं भाई, तो इनको 2 हिस्सों में काट लेते हैं। चलो भाई अब चाप इसमें डालते हैं। देखो भाई ब्राउन हो गए हैं, हमने ये फ्राई कर लिया है भाई सोया चाप। इनको निकाल लेते हैं, ज़्यादा पकाना भी सही नहीं है, थोड़ा सा क्रिस्पी हो गए हैं। ओए होए, अब इसमें जो अपने प्याज है ना, इनको बढ़िया फ्राई करेंगे। उसके बाद मसाला डालेंगे इसमें जो अपना शाही पनीर का है। उसके बाद मसाले को हल्का सा पकाएंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे। उसके बाद चाप डाल देंगे, बन गया अपनी ग्रेवी। और फटक से बना लेते हैं इसको। थोड़ा सा भूख लग रही है भाई, भूख लग रही है, भूख जबरदस्त वाली भूख लग रही है। अब जाके थोड़ा सा राहत मिली भाई, जब से ये दरवाज़ा बंद किया है ना। इसका मतलब अगर हम टेंट पूरा बंद करेंगे तो सो पाएंगे, फिर सो पाएंगे। और टेम्परेचर माइनस टेम्परेचर वाले स्लीपिंग बैग भी है हमारे पास, कोई दिक्कत नहीं है। तेल अपना गर्म हो गया है, इसमें डाल देते हैं प्याज। थोड़ा सा इसमें नमक डाल देते हैं, थोड़ा सा सोया सॉस भी। अब इस मसाले को डायरेक्ट नहीं डाल सकते हम, इसमें पहले भरना पड़ेगा हमें पानी। इसका जो मुंह है इसको एक फोल्ड मार के
हल्का सा शेक कर दो और इसमें उड़ेल देना है भाई। तो भाई इसको अब मिला देते हैं, ग्रेवी को थोड़ा पकने देते हैं, नमक मिलाते हैं भाई। इसमें उबाल आ रहा है, मीठी हो रही है और अंकुर भाई ग्रेवी मीठी हो रही है। वो है ना अच्छा, शाही पनीर। तो इसमें अब ये भी डाल देते हैं अपने जो चाप है फ्राई किया हमने। ओ भाई साहब, बादल की आवाज़। बादलों की आवाज़ तो बहुत तेज़ तेज़ आ रही है, मुझे लग रहा है रात भर बारिश ही होगी। बारिश से तो हमको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बर्फ़ ज़्यादा हो गई ना तो हम ऐसे पिचक सकते हैं वो, क्योंकि टार्प हमने थोड़ा गलत लगाया है। कोशिश करेंगे रात को थोड़ा सा उसको फिक्स करने की। इसको देख के तो भूख लग रही है। भूख लगी कि यार, वैसे टाइम भी हो ही गया है। हाँ तैयार हो गया अपनी सब्जी। हो गया भाई, देखो तो पक गया, दिखाओ। वाह भाई, शानदार पका है, शानदार। इसको ऐसा ही छोड़ दो, आज हाथ भी गर्म करते रहेंगे। सच में लकड़ी टूटी पीछे। ये जो अपना चाप है, शाही चाप, इसको निकाल लेते हैं। आहा, साथ में लच्छा पनीर, पनीर कह रहा हूँ, प्याज। साथ में है अपनी रोटी भाई, मज़ा आ गया। बहुत गर्म है ये भाई, अपने शाही चाप और साथ में रोटी भाई, बढ़िया। और कैसे मारूं? नहीं ऐसे रख दो, ऐसे रख दो नीचे। अच्छा, यहाँ रख दूं? हाँ, कैसा लग रहा है भाई? ठंडा हो गया। आ जाओ भाई, टूट पड़ो इसमें। ये सही है, आग सेकने के लिए रखा है भाई हमने, और अंदर थोड़ा सा गर्माहट होगी तो फटाफट अपना खाना खाते हैं भाई इसे। क्या मुलायम हो रही है रोटी। हाँ हाँ, सही में। शाही पनीर तो रोज खाते हो, आज खाया हमने शाही चाप भाई, मजा आ गया। बारिश स्टार्ट होगी, बारिश शुरू हो गई भाई फिर से। वहाँ ठीक करना पड़ेगा ना हमें, वहाँ तो यहाँ जबरदस्त भाई। खाना वाना अपना हो गया है और अब बारी है सोने की। तो एक ये हमारे पास टार्प है, ये वाटर प्रूफ है। फिर लकड़ी टूटी भाई हमारा। अब क्या करते हैं, इसको बिछाएंगे क्योंकि हो सकता है नीचे से मॉइस्चर आए ना, तो उसके लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे इसको बिछा लेते हैं। बाकी सामान हमने सारा सेट कर ही लिया है।
ओ मेरे पाँव अभी जाके सीधे हुए यार अंकुर भाई ये। आना तो एक नंबर बना दे अंकुर भाई। ये सब सोना है खाने के बाद। बस यार होप करते हैं रात को कोई दिक्कत ना हो यार अंकुर भाई। यही कोई तो हम तो घुस चुके हैं दोनों भाई अपने अपने स्लीपिंग बैग में, और पता नहीं अब रात कैसे गुजरेगी। पाँव मेरे बहुत ज़्यादा ठंडे हो गए हैं भाई। तुम्हें ठंडा हो रहा है? पूछो मत। पूरा अब जाके मैं थोड़ा सा वो सही कहा यार, पैक हो जाते हैं। तो गाइज सभी को गुड नाइट। आपसे मिलते हैं कल सुबह, और सुबह स्नो देखना भाई, मज़ा ही आ जाएगा। लोकेशन में मज़ा आने वाला है। तो सभी को गुड नाइट भाई। तो भाई अभी रात के 2 बजे हुए हैं और बारिश भी हो रही है और पेड़ गिर रहे हैं भाई। एक दो नहीं, काफ़ी पेड़ गिर चुके हैं, और वो तो सुबह पता चलेगा। हमारे सामने भी एक पेड़ है भाई, लेकिन हमको तो ठीक ही लग रहा था, अभी ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले दरकने की आवाज़ आई, और अभी भी कुछ कुछ जगहों से दरकने की आवाज़ आ रही है। लेकिन हमारे जस्ट सामने 2 पेड़ हैं। तो अंकुर भाई दिखाना एक बार। लो वो देखो भाई, फॉग गिर रहा है ना, लेकिन जो ये पेड़ है ना, आप देख पा रहे होंगे, पता नहीं ये वाला पेड़ जो है, पता नहीं ये जो एक तो सामने हमारे पेड़ है, ये पेड़ तो ठीक है, लेकिन जो ये सामने पेड़ है ना, ये वाला, ये देखो ये पूरा टेढ़ा हो गया है। अंकुर भाई उसमें लाइट मारना। ये हाँ ये वाला पेड़ भाई, ये पूरा टेढ़ा हो गया है यार। तो इसकी वजह से नींद नहीं आ रही है, और बाहर पूरा फॉग ही फॉग है, और बारिश हो ही जा रही है, पता नहीं कब बंद होगी। अब ऐसे में नींद आनी तो मुश्किल है, क्योंकि कभी भी भाई पेड़ गिर सकता है। और इस तरफ को तो वैसे डाउन उस तरफ को है, लेकिन वेट पड़ने से वो इधर भी आ सकता है। तो मतलब आज तो हम बहुत रिस्क में है भाई, और एक नहीं कम से कम 50 से ज़्यादा पेड़ गिर चुके होंगे यहाँ पे, क्योंकि पेड़ों की गिरने की आवाज़ आ रही है। तो गुड मॉर्निंग गाइस, आज है हमारा कैंपिंग का दूसरा दिन। बाकी रात को भाई नींद अच्छे से आई नहीं, डर था कि कहीं वो पेड़ ना गिरे। और भाई अभी बाहर के नज़ारे दिखाते हैं आपको, कितना खतरनाक मौसम हो रखा है। बोलते हो अंकुर भाई। ओ भाई साहब, ये देखो पूरी बर्फ़ की चादर, और सामने पहाड़ ना, क्या ही लग रहे, कितने ही ज़बरदस्त लग रहे हैं भाई। देखो क्या ही ज़बरदस्त लग रहा है, बर्फ़ गिरी है यहाँ पे तगड़ी। अंकुर भाई मज़ा आ गया। लेकिन यार इस पेड़ का क्या, ये पेड़ पूरा टेढ़ा हो गया। अभी बाहर जाके देखते हैं इसको। तो भाई अभी हम आए हैं बाहर। ओ बाहर के ज़बरदस्त नज़ारे भाई, क्या ही गजब स्नोफॉल हुई है। सामने देखो भाई, ये रहा अपना टेंट। अंकुर भाई टेंट की हालत कैसी हुई है देखो पहले। सेफ है भाई। देखो कल मुझे लग रहा है ना, कल बारिश ज़्यादा हो गई थी, इस वजह से हम लोग थोड़ा सेफ है। बाकी ये पेड़ इसके साथ टच हो गया भाई, ये पूरा टेढ़ा हो गया है। जब हम आए थे तो ये सीधा था, और रात को बर्फ़ की वजह से भाई ये पूरा टेढ़ा हो गया। देखो इसी का डर था मुझे। बाकी यार रात को यहाँ पे ये टहनियाँ गिरने में थी, और आप लोग सोच रहे होंगे ना यार किस चीज़ का डर होता है रात को। तो ये देखो भाई, ये सारी टहनियाँ, वो सारी टहनियाँ, ये सारी गिरने में थी रात भर।
क्योंकि वेट बहुत ज़्यादा था। कल देखो बर्फ़ भी अपने टेंट पे कितनी जमा हो गई है, इस साइड और इस साइड। अभी हम जब टेंट निकालेंगे फिर देखना आप, बहुत गजब स्नोफॉल हुई थी भाई कल रात। अभी तो यहाँ पे आप देख सकते हो चादर बीत चुकी है। मेन चीज़ क्या है ना भाई, बारिश जो आ गई वो जितनी बर्फ़ गिरी हुई थी सबको बहा ले गई भाई। वरना अगर खाली बर्फ़ गिरती तो नज़ारे कुछ और ज़्यादा गजब होते, ज़बरदस्त होते। बट और जगह तो और ख़तरनाक पड़ी है, जो बर्फ़ है वो और जगह बहुत ख़तरनाक पड़ी है। जैसे सामने आप देख सकते हो, ये देखो ये वाली पहाड़ी देखो, ये पूरी भरी हुई है। तो ऐसे ही ऐसा तो पता नहीं था कि रात को ये चीज़ें टूट के गिर सकती है, लेकिन पता नहीं वो माइंड में कैसे आया और किस्मत सही रही। ये रात को आवाज़ तो आई थी, है अंकुर भाई, ये वाली जड़ से भाई ये पेड़ गिर गया, ये देखो खतरनाक। चलेगा चलेगा चलेगा। भाई कल रात तो इतनी ठंड नहीं लगी जितनी अभी लग रही है। कल सिर्फ पाँव में ठंड लगी, अभी हाथों में भी ठंड लग रही है। अभी बन रही है भाई अपनी यहाँ पे कॉफ़ी अपनी रेडी है। मजा आ गया भाई। एक आस छोड़ गया तरफ बटी लिया। वैसे तो पता है रखते हैं ये भी हैं सब रखनी है। तो भाई अब बारी आ गई है सामान को पैक करने की। कॉफ़ी वगैरह हमने पी ली है, तो अपने स्लीपिंग बैग वगैरह पैक करते हैं भाई। बाकी हम -20 डिग्री वाले स्लीपिंग बैग यूज़ कर रहे थे कैफ़ी आउटडोर के, और काफ़ी सही है भाई, बिल्कुल भी ठंडा नहीं हुआ इसमें। तो गाइज फाइनली यहाँ पे अपनी पैकिंग वगैरह कंप्लीट हो गया है। और ड्रोन शॉट आपको कैसा लगा ये बताना। काफ़ी दूर दूर तक इतनी ज़्यादा स्नो दिख रही है यार। हाँ काश हम लोग, यार पता है क्या सीन था, ड्रोन में चार्ज था नहीं, और हमने सोचा जब तक हम लोग पैकिंग वगैरह करते हैं ड्रोन चार्ज कर देते हैं। हमको पहले लगा कि ड्रोन में चार्ज होगा, बट ड्रोन में चार्ज था नहीं। बट फिर भी 1-2 डंडे में अपना काम हो गया। बाकी अब धूप भी आ गई बढ़िया यहाँ पे, और अब जाते हैं घर को। आई होप आपको ये स्नो कैंप पे एडवेंचर काफ़ी मज़ा आया होगा। तो भाई हाइप और सब्सक्राइब जरूर और लाइक जरूर करना भाई। फिर मिलते हैं इसी तरह की स्नो कैंपिंग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। बाय बाय।